मुझे लगता है अब मम्मा मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करती। मैं मम्मा से गुस्सा हूँ, इसीलिए मैं आके दो छोटे सोफे के बीच में घुस के छुप गई हूँ। ढूंढती रहे मम्मा मुझे। जब से एक बर्ड लेके आई है मम्मा, सिर्फ उसी से बातें करती रहती है, उसी को समझाती रहती है, उसी को खिलाती रहती है और उसी को सारा प्यार करती है। इसीलिए मुझे बहुत बुरा लगता है। मन तो करता है कि उस बर्ड को पकड़ के मैं फेंक दूँ कहीं या पकड़ के पीटूँ। लो, इससे अच्छा मैं घर ही छोड़ के चली जाती हूँ। लिफ्ट पकड़ के चुपके से नीचे चली जाऊँगी, मम्मा ढूंढती रह जाएगी मुझे। हाँ नहीं तो, लिफ्ट आ भी नहीं रही है। आ गई मैं गार्डन में, चुपके से लिफ्ट से मैं गार्डन में आ गई हूँ। अब मम्मा मुझे ढूंढेगी।